अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं अपने दोस्तों को पेडिस्टल ग्राइंडर के बारे में बताना चाहता हूँ। पेडिस्टल ग्राइंडर क्या है? ग्राइंडर मशीन यानी कि ग्राइंड यानी कि कोई ज़्यादा मोटी चीज़ थिकनेस वाली हो, यानी कि मोटी प्लेट हो, उसको मतलूबा शक्ल में लाने के लिए उसको मतलूबा शक्ल में लाने के लिए जो प्रोसीजर किया जाता है वो हम ग्राइंडर पर करते हैं। ये पेडिस्टल ग्राइंडर मशीन है। आज मैं आपको पेडिस्टल ग्राइंडर के पार्ट्स के नाम बताना चाहता हूँ। पेडिस्टल ग्राइंडर की मशीन के ये इसकी बेस और लेग भी कहा हो जाता है। तो ये फिक्स्ड है और इसके बाद ये इसको मोटर कहा जाता है। ये ऑन ऑफ स्विच है। ये है सेफ्टी गार्ड और ये इसको कहा जाता है ग्राइंडर व्हील। इसको ग्राइंडर व्हील अब मैं आपको चला के दिखाता हूँ ये कैसे चलता है। मैं आपको ये इसका एज बना के दिखाता हूँ। ये देखें, इसका मैंने एज बना दिया। ये एज बनाने के लिए भी इसको यूज़ किया जाता है। अभी इसको हम ऑफ करता हूँ। जज़ाकल्लाह।